तो दोस्तों अगर आपको भी ऐसे नो कॉपीराइट साउंड इफ़ेक्ट चाहिए अपने वीडियो में लगाने के लिए तो आप सिंपली आप सबसे पहले आपको गूगल में जाना है और यहाँ पे सर्च करना है माई इंस्टेंट सर्च करने पे जो आपको पहला वेबसाइट दिखेगा इसको आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको देखिए बहुत सारे आपको देखने को मिल जाएंगे साउंड इफ़ेक्ट और यहाँ से आप कोई भी साउंड इफ़ेक्ट देख सकते हैं। देखिए जैसे मैं ये कर रहा हूँ, What a good boy. यहाँ पे आपको साउंड इफेक्ट बहुत सारे दिखें। यहाँ पे जो ये जो लिखा हुआ है यहाँ पे क्लिक करने पे आपको डाउनलोड होने का ऑप्शन आएगा। यहाँ से नीचे जाएंगे, ये देखिए यहाँ पे आपको डाउनलोड MP3 पे क्लिक करना है।